वास्तुशास्त्र के अनुसार पारिजात को छूने मात्र से ही व्यक्ति की थकान मिट जाती है। मान्यता है कि पारिजात का वृक्ष जिसके भी घर में या आसपास होता है उसके घर के सभी तरह के वास्तु दोष दूर हो जाते हैं। इसके अलावा आपको जानकर हैरानी होगी कि पारिजात के फूलों को खासतौर पर भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी के पूजन के लिए इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन उन्हीं फूलों को इस्तेमाल किया जाता है जो अपने आप पेड़ से टूटकर नीचे गिर जाते हैं। राधे राधे।